अस्सलामुअलैकुम। किचन विद किरण में आपको खुशामदीद। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो अल्लाह ताला आप सबको खैरियत से रखे। आज ही हम आपके साथ बहुत ही मज़ेदार लाजवाब सी पकौड़ों की रेसिपी शेयर करेंगे। आज हम बना रहे हैं चटपटे से मज़ेदार से पकौड़े। तो चलते हैं, रेसिपी को शुरू कर लेते हैं जी। इधर हमने गोभी ले ली है, इसको अच्छे से काट लिया है। तो इसके जो ऊपर वाला फूल था उसको मैंने ब्रीक ब्रीक साबुत काट लिया है। तो ये देखें, इस तरह का कुछ इस तरह का इसको अब हमने अच्छे से काट के साइड पे कर लिया है। तो इधर हमने बाउल ले लिया और प्याज मैंने काट के रखा हुआ है। एक अदद प्याज है मेरे पास और हरी मिर्चें हैं। ये दो चीज़ें इसमें जाएंगी, बाकी और भी चीज़ें हम इसमें डालेंगे। तो एक प्याज लिया, आप इसमें प्याज ज़्यादा कम कर सकते हैं। मैंने एक प्याज लिया है और 2 से 3 अदद हरी मिर्चें ली हैं, उसको ब्रीक कटिंग कर ली है उसकी। अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले। इसको चटपटा बनाने के लिए 1 चम्मच हमने नमक का डाल दिया है, छोटा चम्मच लिया चाय वाला। 1 सुर्ख मिर्च का पाउडर डाल दिया, थोड़ी सी हल्दी डाली है कलर के लिए, ज़्यादा नहीं डालनी, बस थोड़ी सी डालनी है। तो उसके बाद हमने कसूरी मेथी ले ली है और खुश्क धनिया साबुत लिया था, इसको थोड़ा सा हमने कूट लिया, ये ऐड कर दिया। इसकी बहुत ही मज़ेदार खुशबू आएगी और बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। 1 चम्मच हम इसमें ज़ीरे का ऐड करेंगे, साबुत ज़ीरा लिया मैंने। तो ये थोड़ा सा हम इसमें चाट मसाला डाल रहे हैं ताकि चटपटे से हमारे जो है ना पकोड़े तैयार हों। तो हमने अब बेसन ले लिया है, आपने इसमें बेसन ऐड करना है। तो आप इसमें मैदा भी थोड़ा सा कर सकते हैं, लेकिन बेसन जो है बहुत अच्छा उसका टेस्ट आता है। इसको लेके हमने अच्छे से थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक पेस्ट तैयार कर लेना है। तो इसका जब थोड़ा सा पेस्ट तैयार हो जाएगा, देखें इस तरह, तो हमें अंदाज़ा हो जाएगा कितना इसमें पानी जाना है। अब इसमें हम गोभी ऐड कर देंगे। गोभी को ऐड करके इसको अच्छे से मिक्स करना है, तो ताकि सारा जो बेसन है, जो हमने मसाला तैयार किया था, वो सारा इसके ऊपर लग जाए। तो अब इधर हमने जी तेल गर्म रखा हुआ था, तेल हमारा गर्म हो चुका है। तो हमने पकोड़े डालने शुरू कर दिए हैं। एक एक फूल हम उठाते जाएंगे, मसाले में लगा लगा के अच्छे से इसको इस तरह हाथ से डाल देंगे, चाहे आप चम्मच से डाल दें। तो देखें हमने सारे डाल दिए हैं। अब इसको हिला देंगे दोनों साइडों से, 4 से 5 मिनट लगेंगे इनको। अच्छे से हमारे जो है ना पकोड़े फ्राई हो जाएंगे। तो हमने एक पूर्ण निकाल लिया, इसी तरह हम सारे इसको निकाल लेते हैं। तो लें जी, माशाल्लाह से पकोड़े हमने निकाल के डिश आउट कर लिए हैं। बहुत ही मज़ेदार, बहुत चटपटे हमारे पकोड़े रेडी हुए हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी रेसिपी पसंद आएगी। पसंद आए तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारी वीडियो को लाइक कर दें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल के बटन को प्रेस कर लें, ताकि हर आने वाली वीडियो का जल्द आपको नोटिफिकेशन मिले। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह किसी नई रेसिपी के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।